आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ एमपी और मैं आपके साथ राधा। मध्य प्रदेश में साइक्लोनिक सर्कुलेशन और ट्रफ लाइन गुजरने की वजह से इन दिनों बारिश का स्ट्रॉन्ग सिस्टम एक्टिव है। पिछले 4 दिन से ग्वालियर चंबल में तेज बारिश का दौर चल रहा है। सोमवार को 15 से ज्यादा जिलों में बारिश हुई, जबकि मंगलवार को श्योपुर, छिंदवाड़ा, शिवपुरी समेत 18 जिलों में भारी बारिश का अलर्ट है। इंदौर में 6 दिन बाद आज धूप खिली है। आईएमडी भोपाल के सीनियर वैज्ञानिक डॉक्टर दिव्या सुरेंद्रन ने बताया, पिछले 24 घंटे में प्रदेश के 30 से ज्यादा जिलों में बारिश हुई। नॉर्थ ईस्ट राजस्थान के ऊपर और साउथ राजस्थान के ऊपर साइक्लोनिक सर्कुलेशन एक्टिव है। वहीं बात करें तो मानसून और ट्रफ लाइन ट्रफ और नीचे आई है। यह प्रदेश में रायसेन मंडला होते हुए गुजर रही है। इन सिस्टम की वजह से पूरे प्रदेश में तेज बारिश हो रही है। ये दौर अगले 1 सप्ताह तक बना रहेगा। मध्य प्रदेश में बारिश का दौर जारी है। सोमवार को भी प्रदेश के कई जिलों में बारिश हुई। बैतूल में सबसे ज्यादा 42 मिलीमीटर यानी 1 इंच पानी गिर गया। खजुराहो में 1.25 इंच बारिश हुई। भोपाल में भी तेज बारिश का दौर चला। बालाघाट के मलाजखंड, नर्मदापुरम, इंदौर, खंडवा, खरगोन, नर्मदापुरम के पंचमढ़ी और उज्जैन में भी बारिश दर्ज की गई। 21 जून को 6 जिले पादुना, शिवनी, बालाघाट, मंडला, डिंडोरी और अनूपपुर जिले में सबसे पहले मानसून पहुंचा। आपने जाना मध्य प्रदेश का मौसम। लगातार इसी जानकारी के लिए बने रहिए वॉइस ऑफ एमपी के साथ।